अस्सलाम फ्रेंड, आज ये मैं गाड़ी चेक कर रहा हूँ। 2010 मॉडल है V2। फर्स्ट टाइम चेक कर रहा हूँ। इससे पहले मैंने ये नहीं चेक की, तो मैं बताता हूँ आपको कि इसको आपने स्कैन कैसे करना है। तो वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको हर अच्छी वीडियो मिलती रहे। पहले मैं भी यही हर एक को कहता रहा हूँ कि मेरे पास वर्जन नहीं है, मुझे समझ नहीं है चाइना की। तो ये जो गाड़ी वाले हैं कहते हैं मंसूर भाई मैंने आपसे काम कराना है, तो मैं चलो ये ट्राई करते हैं। इसका इंजन साइन आ रहा है और ये मिस फायरिंग कर रही है, देख रहे हैं आप। लाइट इसकी इंजन साइन की आ रही है और रेस देने पे ये मिस फायरिंग कर रही है, बहुत मिस फायरिंग कर रही है। तो सबसे पहले इसको करते हैं स्कैन और चेक करते हैं कि ये मिस फायरिंग क्यों कर रही है और स्कैन किस तरह करना है, जी मैं बताता हूँ आपको। पहले जाएंगे रेगनोस में, फिर जाएंगे हम चाइना में, जाएंगे हम जाते हैं एशिया में। एशिया में नहीं जाना, हमने जाना है चाइना में। चाइना में चले गए, ये आ गया फा, क्लिक करेंगे। बहुत ही ईजी था, मगर मैंने कभी की नहीं गाड़ी ये, तो मैं चलो आप साथ भी इसको शेयर करता हूँ। तो ये चले गए V2 में, ठीक है जी। यहाँ आप जहाँ पे आपको अच्छा लगे वहाँ आप इसको कर लें, बहुत सारे ऑप्शन हैं। इंजन आ गया, रीड, क्रिएट फॉल्ट आ गया, ये इसका आ रहा है P0300, P0302, P0304। ये कोड मिस फायरिंग के आ रहे हैं, सिलेंडर 1 2 3 इसके मिस 1 और 4 और 2 इस तरह आ रहे हैं। P0304 4 सिलेंडर का मिस फायरिंग आ रहा है। तो करते हैं क्लियर। मैंने क्लियर किया मगर मुझे क्लियर नहीं हो रहा फॉल्ट। ये इंजन ऑफ कर लेंगे और स्विच ऑन कर लेंगे, मगर मैंने इंजन तो ऑफ किया है, स्विच ऑन नहीं किया, तो फॉल्ट क्लियर नहीं हुआ। लाइट वहीं की वहीं है और गाड़ी मिस फायरिंग कर रही है। इंजन साइन आ रहा है, कोड वहीं के वहीं है। तो लिहाजा करते हैं इस पे काम, तो बाद में बताऊंगा मैं आपको कि इसको कैसे क्लियर करना है। सबसे पहले ये लगी हुई है 4 इग्निशन कॉइल, इसकी 8 मिलीमीटर साइज़ है इसके स्क्रू का। इन चारों को खोल लेंगे और स्पार्क प्लग को बाहर निकाल लेंगे। 3 के ऊपर लगी हुई हैं, इग्निशन कॉइल के ऊपर लगी हुई हैं टेपें, कमज़ोर होगी इसलिए लगाई होंगी, और एक तो नई है। 3 के ऊपर लगी हुई टेपें और एक नई है। 3 कमज़ोर होगी और एक इन्होंने चेंज की हुई है, ये बाहर निकाल ली है। 3 के ऊपर लगी हुई है टेप और एक नई है, और इसका 1 नंबर और 4 नंबर ये बिल्कुल शॉर्ट हुआ है स्पार्क प्लग, और 3 और 4 3 और सॉरी 2 और 3 ठीक है, बेहतर है। तो स्पार्क प्लग लगाते हैं नए इसके अंदर। इनको करते हैं टाइट। इग्निशन को वाले काम कर रही है, चेक किए हैं, टेप तो लगी हुई है, अब सारी सारी चेंज कर सकते नहीं है। पहले चेक कर लें इसमें फॉल्ट क्या है। इग्निशन कोयल भी चेंज कर दें और पता लगे फॉल्ट कोई और था, क्योंकि स्पार्क प्लग चलो शॉर्ट है वो नज़र आ रहे हैं, तो वो नए लगा दिए हैं। साफ करके भी वो चल जाते, मगर गाड़ी वाले नए ले आए हैं तो नए लगा दिए। सिंपल स्पार्क प्लग है, एक्सएलआई वाले, करोला एक्सएलआई वाले, कल्टस वाले, 16 की चूड़ी वाले, 16 मिलीमीटर वाली जो है चूड़ी, वो प्लग लगे हुए हैं इसको। सिंपल जो कल्टस में ला जाते हैं, स्विफ्ट में ला जाते हैं, वही प्लग इसके हैं। और इग्निशन कोयल भी जो है वो इजीली वगैरह मिल जाती है
सदर से मिल जाती है। अब मैंने पूछा नहीं कितने की मिलती है उनसे। प्लग जो है एक मिला है 400 रुपये का। गाड़ी वाले कह रहे हैं इन्होंने महंगा दिया है, मैंने सदर से लिया था तो वहाँ 300 का मिला था। तो ये इसलिए रेट मैं नहीं बताता, कहीं पे कम रेट है कहीं पे ज़्यादा रेट है, इसलिए मैं नहीं बताता। अब देखें ना, वो यहाँ से 400 का लाया हमारे हमारे से जो आगे पार्ट्स की दुकान है उससे, मगर वो कह रहे हैं मैंने पहले लिया 300 रुपये का। इंजन कोयल माशाल्लाह होगी टाइट। अच्छे तरीके से कर लेते हैं टाइट और फिर गाड़ी करते हैं स्टार्ट। गाड़ी स्टार्ट हो गई। इस टाइम गाड़ी में नहीं कर देखें धुआं सा निकल रहा है एग्जॉस्ट से। दोबारा एग्जॉस्ट चेक करते हैं, स्मोक देख रहे हैं आप, ब्लू स्मोक मार रही है। इस गाड़ी का इंजन वीक है, इसके जो इंजन में मसला है, इसलिए प्लग शॉर्ट हो रहे हैं। इंजन इसका वीक है, इसकी जो पिस्टन की रिंग्स हैं वो कमज़ोर हैं, जिसकी वजह से प्लग शॉर्ट हो रहे हैं और ये मसला आ रहा है। तो करते हैं स्कैन इसको। इंजन ऑफ करना है और स्विच ऑन करना है, फिर फॉल्ट क्लियर होगा। फॉल्ट क्लियर हो गया, इंजन लाइट इसकी ऑफ हो गई। इसलिए पहले फॉल्ट क्लियर नहीं हो रहा था कि स्विच ऑफ कर दिया था फिर ऑन नहीं किया था। स्विच ऑफ करके फिर उसको ऑन करना है, फिर ओके करना है, तो फॉल्ट क्लियर हो जाएगा। नो फॉल्ट कोड, कोई कोड नहीं आ रहा। और स्पार्क प्लग चेंज किए हैं, गाड़ी की मिसिंग ख़त्म हो गई है, मगर इसके इंजन में फॉल्ट है। कुछ देर चलेगी, कुछ दिन चलेगी, फिर प्लग शॉर्ट हो जाएंगे। और इसका बेहतर यही है इंजन का काम कराया जाए। वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, दिमाग 5 टाइम काम करें। अल्लाह हाफ़िज़।